जब आप पतंग चगा रहे थे तो छोटा सा एक कट आपकी उंगली पर आया होगा और वापस उसके ऊपर एक हल्का सा बैंडेज या छोटा सा ड्रेसिंग करके आप वापस पतंग चगाने लगे। आपने बहुत सी पतंग काटी होगी और बहुत बार काय पो छे बोला होगा, बट आपको पता है आपने क्या एक्चुअली काटा है? आपने शायद आपकी पतंग से 2-3 पतंग काटी होगी, बट ये पूरा पंख मेरा कट गया है। अब मैं मेरे घर कैसे जाऊंगा? मेरे बच्चों को खाना कैसे खिलाऊंगा? मैं पूरी ज़िंदगी कैसे इस बिना पंख के रह पाऊंगा? आपके छोटे से मज़े के लिए, आपकी छोटी सी खुशी के लिए, और इतना कह सकूं आपके कुछ पल की मस्ती के लिए मेरी पूरी ज़िंदगी ख़त्म हो गई। अब एक पंख के बिना मैं कैसे उड़ पाऊंगा? मैं कैसे मेरे बच्चों तक पहुंच पाऊंगा? या फिर मैं ऐसा कहूं कि मेरे बच्चे अनाथ हो जाएंगे मेरे बिना। अब पूरी ज़िंदगी मुझे कौन खिलाएगा? कौन मेरा ख्याल रखेगा? प्लीज़ रिक्वेस्ट करता हूँ, ये जो मेरे साथ हुआ है ऐसे मेरे कोई भी भाइयों के साथ ना हो, उसका खास ध्यान रखिएगा, क्योंकि आपकी छोटे से पल की मज़ा हमारे जैसों की पूरी ज़िंदगी की सज़ा हो जाती है। एक विनती करता हूँ कि आप हमें हमारी दुनिया में उड़ने दीजिए, हमसे हमारी दुनिया ना छीनिए। प्लीज़, ये रिक्वेस्ट है आपसे। थैंक यू।